आज अपन बात करने हैं द ओजी रॉयल एनफील्ड स्टैंडर्ड 350 वर्सेस जावा 350 के बारे में। आज इन दोनों बाइक का कंपेयर करने वाले हैं कौन सी बाइक ज्यादा अच्छी है, जबकि दोनों बाइक 350 सीसी की आती हैं। दोनों ही बाइक का प्राइस ऑलमोस्ट सेम है, सिर्फ 1-2 हजार का फर्क है, ज्यादा फर्क नहीं है बाइक के बीच में। अगर आप ऐसे मत बोलना है कि बुलेट का प्राइस तो बहुत सस्ती है, बुलेट तो 1,17,000 के आसपास शुरू हो जाती, नहीं, गाड़ी का प्राइस ज्यादा भी है। टॉप वेरिएंट के बारे में बात करने वाले अपन, दोनों के प्राइस की बात करेंगे, दोनों के इंजन के बारे में, पावर के बारे में, कौन सी बाइक बेटर है, कौन सी बाइक के प्रोस क्या है, कॉन्स क्या है, दोनों के बारे में बात करने वाले हैं और कौन सी लेनी चाहिए।